डियर फ्रेंड्स, मैं हूँ रश्मि। आज मैं आपको कफ कैंडी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि एकदम हनी टच फ्लेवर में बनकर तैयार होगा और ये बहुत ही फ़ायदेमंद रेसिपी है। इसके लिए मैंने ये सौंठ पाउडर लिया है 1 चम्मच। आप इसके जगह अदरक भी ले सकते हैं, कच्चा अदरक को भी घिस करके उसका रस यूज कर सकते हैं। मैं इसमें सौंठ पाउडर की यूज कर रही हूँ और इसमें 10 काली मिर्च और लौंग को मैंने कूट लिया है बारीक। और ये एक गुड़ है, ये खजूर का गुड़ मैंने लिया है। आप चाहे तो नॉर्मल गुड़ भी ले सकते हैं या इसके जगह चीनी भी यूज कर सकते हैं। इस साइज का गुड़ आपको लेना है एक। और ये आधी छोटी चम्मच सेंधा नमक है और ये हनी है। अब एक पैन लेंगे हम और 1 कप इसमें पानी ऐड करेंगे और ये गुड़ हम इसमें ऐड करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये गुड़ हमारा पूरा अच्छे से मेल्ट हो गया है। इसे हमें गाढ़ा बनाना है अभी। अब इसमें हम ये लौंग और काली मिर्च का पाउडर ऐड कर देते हैं और ये सौंठ का पाउडर इसको भी ऐड कर देंगे। और ये नमक इसको भी ऐड कर देते हैं। एक पिंच के लगभग हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और इसे लगातार चलाते हुए हमें इसको पकाना है। देखिए, अब इसे हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए, इसको पानी में ड्रॉप डालेंगे। थोड़ी देर ठंडा होने के बाद इसको हम चेक करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये पूरे अच्छे से क्रंची हो गई है, छू ही नहीं। अगर खींच रहा होगा तो आपका सिरप तैयार नहीं हुआ है। देखिए, ये टूट रहा है, इसमें क्रंचीनेस है, यानी ये तैयार हो गया। अब गैस फ्लेम को हम ऑफ कर देते हैं और इसमें 1 बड़ा चम्मच हनी ऐड करेंगे। गैस फ्लेम को ऑफ करके ही हनी डालें। अब ये प्लेट में मैंने हल्का घी से ग्रीस कर लिया है। अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप वो भी यूज कर सकते हैं। अब इसमें हम ये ड्रॉप इसमें डालेंगे। सेट होने के लिए देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने सबको डाल लिया है। अब इसे हम ठंडा होने के लिए 15-20 मिनट छोड़ देंगे। फ्रेंड्स, ये देखिए, ये पूरी तरह से ठंडे हो गए हैं और ये देखिए कितने आसानी से ये निकल आ रहे हैं, क्योंकि हमने घी लगा दिया था प्लेट में, इसलिए इसको निकालने में कोई दिक्कत नहीं होगी। ये पूरी तरह से आप इसकी आवाज़ से ही समझ सकते हैं कि ये कितना क्रंची देखिए बन करके तैयार हुआ है। और गले के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। और इसके ऊपर ये पाउडर शुगर हम इस तरह से डस्टिंग कर देंगे तो ये अच्छे से पूरा सूख जाएगा। और किसी एयर टाइट डब्बे में रख करके आप इसे यूज करें। आई होप आपको ये मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। थैंक यू फ्रेंड्स।